कोई कुछ नहीं बोलेगा। ये छिलका मेरा नहीं है। पता है ये छिलका केले का है। जेठालाल, मेरे कहने का मतलब ये है कि ये छिलका मैंने नहीं फेंका है, तुम्हारे पप्पूबा ने फेंका है। मेरे पप्पूबा? वो कौन है? तुम्हारे परम पूज्य बापूजी। ये भाई है, ये इधर है पोपटिया, इधर इधर देख। अरे मैंने एक बार तुझे बोला तो सही कि ये छिलका मैंने नहीं फेंका है, फिर भी समझता नहीं है। पपौड़ी। चाचा जी पकौड़ी। ये पकौड़ी नहीं है, पपौड़ी। पत्रकार पोपटलाल डिब्बा। डिब्बा। जैसे को तैसा मिला।